तो गाइस आज हम सुबह सुबह निकले थे घर से घूमने के लिए और ये पहुंच गए थे हम ढक्कर में। गाइस यहाँ ढक्कर का व्यू चेक करें, कितना मस्त व्यू है यहाँ का। देखिए गाइस कितना मस्त व्यू है यहाँ का। मैं और ये भाई साहब जो आगे आगे जा रहे हैं, ये मेरे साथ जा रहे थे। हमने गए थे घूमने के लिए और जहाँ हम जा रहे थे वो जगह भी मैं आपको दिखाऊंगा, अभी वीडियो में बने रहें। गाइस ये चेक करो, ये हमें यहाँ लास्ट स्टॉप पे जाना था। ये जो आपको लास्ट स्टॉप दिख रहा है ना, यहाँ पे हमें जाना था। मैं और ये भाई साहब जा रहे थे, दो जने। गाइस ढक्कर का व्यू चेक करें, कितनी मस्त जगह है यहाँ पे, कितनी मस्त लोकेशन है। और ये जो जगह यहाँ जाते हैं हम बरसात के मौसम में, अभी गए हुए थे वापस आ गए 2-4 दिन पहले। और जो हमारे भाई साहब हैं वो थक गए थे और यहाँ पे बैठ गए आराम से।